हेलो पीपल, ये मेरी हिमालयन 450 पर लगे हुए ट्यूबलेस स्पोक व्हील्स। और ऑनेस्टली ये सिर्फ एक मॉडिफिकेशन नहीं, एक कॉन्फिडेंस अपग्रेड है। लगभग मुझे 1 साल हो चुका है इन व्हील्स को अपग्रेड किए हुए, इंस्टॉल किए हुए, और एक्सपीरियंस एब्सोल्युटली वर्थ इट। ट्यूबलेस क्रॉस स्पोक व्हील्स का बिगेस्ट एडवांटेज क्या है? बेसिकली क्विक पंक्चर रिपेयर, नो ट्यूब टेंशन, better safety, perfect for touring and off-road rides। पहले लॉन्ग राइड निकलते वक्त हर वक्त डर लगता था कहीं पंचर ना हो जाए, लेकिन अब बिल्कुल बिना डरे राइड करता हूँ। इस इंस्टॉलेशन में मेरी काफ़ी हेल्प मिली रॉयल एनफील्ड शोरूम के मैनेजर उज्जवल तिवारी जी से। उनका प्रॉपर गाइडेंस मिला, इसीलिए इंस्टॉलेशन काफ़ी स्मूथ रहा। अगर आप भी एडवेंचर राइडिंग करते हो तो ये अपग्रेड डेफिनेटली कंसिडर कर सकते हो। टिल देन, बाय बाय, लाइक, शेयर एंड फॉलो। राइड स्मार्ट।